माड़ी आसुछे काल बैशाखी आगामी 3 घंटा सतर्क रुहंतु 10 जिला को येलो अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग। आगामी 3 घंटा भितर नयागढ़ खोर्धा कटक भुवनेश्वर पुरी बालेश्वर मयूरभंज केन्द्रापड़ा भद्रक और मालकानगिरी अंचल में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी होबार संभावना रही। यह समय उपरोक्त अंचल में 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब। एणु यह अंचल को पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क करा येलो अलर्ट जारी होइछि। सेपटे राज्य को जो गति में मौसुमी आसुला से ब्रेक लगी आउ आगक बढ़ुनी। प्राय 2 सप्ताह धरी एमिति स्थाणु होई रहिबो मौसुमी फल आगक राज्य में वर्षा कमिब और पाग सुखिला रहिबो। गत किछि वर्ष हेबो मौसुमी ओडिशा छुईबार मासे रु 1.5 मास पर एपरि स्थिति अर्थात मौसुमी ब्रेक हेउथिबा बेले चलित वर्ष आरंभरू एभली स्थिति सृष्टि हेबा राज्य पई शुभंकर नुहे बोली पाणीपाग विज्ञानी माने चेताई दैछन्ति। ब्यूरो रिपोर्ट सनस्टार टीवी।